सेंट पीटर्सबर्ग यहाँ से 25 किलोमीटर की दूरी पे। काफ़ी अच्छी सिटी है गुरु, आप देखो नज़ारा यहाँ का। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। स्वागत है आपका ट्रैवल जर्नी के नए एपिसोड में। मैं हूँ आपका दोस्त सुरेश आइडिया। तो दोस्तों आज हम जा रहे हैं यहाँ से फ़्लाइट लेके सेंट पीटर्सबर्ग की फ़्लाइट मुझे 1499 रूबल्स में पड़ी। भारतीय मुद्रा में करें तो वही 1500 कुछ रुपए के अप्रॉक्स होगा। अभी करता हूँ टैक्सी यहाँ से अपने अरबाद स्ट्रीट से और लेके चलता हूँ आपको एयरपोर्ट VKO। एयरपोर्ट कोड मैं बता रहा हूँ आपको। मॉस्को में वैसे ज़्यादा जो भी जैसा रहा, जितना खुला जैसा दिखाया मैंने, आशा करता हूँ आप लोग और ज़्यादा एक्सपेक्ट किए होंगे हमसे। और मैं भी बहुत ज़्यादा ही एक्सपेक्ट किया था, लेकिन अब क्या कर सकते हैं भैया, कोविड है। अरबाद स्ट्रीट से VKO एयरपोर्ट तक की दूरी करीब 25 किलोमीटर है, जो कि हम अपनी यांडेक्स टैक्सी से अप्रॉक्स 45 मिनट में पूरा करेंगे। यांडेक्स टैक्सी का फेयर आपका हुआ कितना हुआ, 800 कुछ रूबल्स। भारतीय मुद्रा में अगर इसको करेंगे वही 850 के पहुँच जाएगा। तो भैया लोग, जैसा कि हम पहुंच चुके हैं मॉस्को के VKO एयरपोर्ट, लेकिन VKO एयरपोर्ट पहुंचने के बाद मेरी फ़्लाइट जो है वो छूट गई है। मतलब 11:30 बजे की फ़्लाइट थी, लेकिन हम 11:30 बजे यहाँ पहुँचे ही तो फ़्लाइट मिस हो गई है। नेक्स्ट फ़्लाइट है, मतलब अगली फ़्लाइट है कल सुबह 7:30 बजे की। तब तक हम एयरपोर्ट में हम कहाँ जाएंगे, तो पहुँचे थोड़ा छानने में लिया हमने बियर पड़ा है कितने का, 500 रुपये का, और एक फ्रेंच फ्राइज और ये सॉस देख रहे हैं, ये सॉस का उन्होंने लिया 80 रुपये। ये सुबह हो चुकी है। कल बताइए हम 12 बजे के एयरपोर्ट पहुँचे थे, मतलब आधा दिन निकाल दिया, और अभी सुबह बज रहे हैं 4:04 यहाँ के टाइम पे। तब तक हम वहीं एयरपोर्ट पे रुके रहे, ऊपर में छाने घोटे, एक बियर छाने और चिकना उखना में खाया थोड़ा फ्रेंच फ्राइज वगैरह, और तो कुछ मिला नहीं। अब टाइम हो गया, दूसरी फ़्लाइट मेरी सुबह की 6:45 की एयरपोर्ट की थी। तो अब जा रहा हूँ मैं चेकिंग करने। इस प्रकार एयरपोर्ट है, देख लीजिए। यहाँ से जाना है वो अपने हॉस्टल जाने के लिए। देखिए सेंट पीटर्सबर्ग यहाँ से मतलब 25 किलोमीटर की दूरी पे। तो बस का सहारा नहीं है, 39 वाली एयरपोर्ट वाली बस चलती है। इससे हम जाएंगे कहाँ, मoskovsky स्टेशन। जो एयरपोर्ट से हमने बस ली थी, बस नंबर 39 एयरपोर्ट के बाहर से, वो हमें छोड़ दी है मॉस्कोवस्काया मेट्रो स्टेशन पे।
अब हम मोस्काया मेट्रो स्टेशन से अब हम अपना मेट्रो लेंगे पोलसचंद वस्तानिया स्टेशन, पोलसचंद वस्तानिया स्टेशन तक के लिए। तो देख लीजिए, ये थोड़ा नज़ारा है रोड का, शहर का, थोड़ा कुछ शॉर्ट दिखा दो। ₹8 में यहाँ से मैंने टिकट लिया है। ये वाले उन्होंने टोकन दिया था, टोकन डाल दिया, वहीं पे एंटर हो गया। अभी मेरे पास ये पर्ची बची है। देख सकते हैं हम पहुंच चुके हैं मॉस्कोवा मेट्रो स्टेशन से पोलसचंद वस्तानिया मेट्रो स्टेशन, और ये मेट्रो स्टेशन का गेट है। अब चलिए, यहाँ से 90 मीटर की दूरी पे हमारा हॉस्टल है, फ्रेंड्स हॉस्टल करके। तो चलिए वहाँ चलते हैं और आपको दिखाते हैं हॉस्टल कैसा है। बने रहिए। हम निकल चुके हैं अपने मेट्रो स्टेशन से बाहर। अब यहीं पे पास में हमारा हॉस्टल है, 90 मीटर की वॉकिंग डिस्टेंस पे। तो हम वहाँ लेके चलते हैं आपको। काफ़ी अच्छी सिटी है गुरु, आप देखो नज़ारा यहाँ का। तो स्टेशन से पैदल चलने के बाद करीब 200 मीटर पैदल चलने के बाद हम आ गए हैं अपने हॉस्टल पे। यहाँ पे उधर धूप नहीं दिखा रहा, वहाँ पे लिखा हुआ देखिए 106 और इस एरिया का नाम। यहाँ पे देखिए हॉस्टल का एंट्री गेट है, वहाँ से हम एंट्री करेंगे और 4th फ्लोर पे जाएंगे। आराम से कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। एड्रेस वगैरह सब कुछ मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। बहुत अच्छा हॉस्टल है, सिटी सेंटर में है। आप रुक जाए यहाँ पे, एंजॉय करें। 700 रुपये एक दिन का है। और हाँ, वो माइग्रेट रजिस्ट्रेशन के नाम पे 250 रुपये आपसे मांगेंगे। लेकिन आप पहले अगर मॉस्को में रुकें, जो हॉस्टल बता रहा हूँ मैं, तो वहाँ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एक रजिस्ट्रेशन की स्लिप देंगे माइग्रेट रजिस्ट्रेशन के लिए। तो स्लिप यहाँ दिखा दें, काम हो जाएगा आपका।
अब आगे का नज़ारा देख लीजिए, आग सेक लीजिए। देखा कैसी लगी आग सेक लो।